I have appeared for UPSC 3 to 4 times, but unfortunately, fortunately, I didn't qualify at that UPSC, and that's why I am here. And after that, I have appeared for the MSc first year also. I have cleared my MSc first year, then I left my studies. After that, I started working with a call center. Over there, I improved a lot, talking about the English, talking about the personality. Then moved to Pune as I am a student, so moved to Pune and worked with the corporate sector. Somewhere around 1 year, I worked with the corporate sector. Meanwhile, I started taking classes to be friends, because we all are friends. I started taking the home tuitions. Then it became my interest. Then I left and I became a teacher. I have done MBA recently, last year. So this is whole journey up to MBA. It was my dream when I have completed my BSc to complete my MBA also. But because of the financial problem, I was not able to complete my MBA. I was not able to take the admission for MBA. So now I am already good. I have my own business. I am running an institute. Now this year I have applied for the MBA and it's a regular course for me. Believe or don't believe, for me to study right now is very, very difficult, because my working time is 50 man-hours. My working time is morning 8, I go to school. I come 5:30 to 4. After that, I have my institute. I take care of my institute up to 8:30 or 9. So this is my daily routine. Saturdays, I have holidays sometimes, so today I have taken holidays. So this whole history about me. Now, I am going to give you a lecture about the personal development. Okay, here, please don't think that I am, I am a big boy, please. Okay, I have no experience. Okay, I am at the stage of learning. So, I am not in any situation. I have a lot of experience. Someone said that he has a good experience. Oh, sorry, number of years of experience. It is not that number of years of experience. I have started working when I was at the age of 20 or 21. Okay, today my age is 27. So, it is not a big deal, that I have great experience. I start with jaldi karta tha because of financial problem. Again, I am sharing with you. Well, I will discuss all these things with you people after 15 minutes break. Number of things we will do, we will enjoy it definitely. Fine. That merely when I was at the age, I was in a college. To be frank to you people, because I'm considering you again, So the thing is that when I was in the BSc first year, not a single word I used to speak in English. Not a single word. Believe it or don't believe it. I believe for the China, I believe for. We had a bet. This college knows that, right? I'm a bet. You can say, Falku kisam ka aadmi tha wo. Tha kya abhi bhi hu. Sometimes I do that. Okay? So the thing was that what happened? मेरे दोस्तों ने मुझसे बैट लगाते थे, बहुत सारी स्टूडेंट की मैं उनसे बैट लगाता था, जैसे करते हैं हम लोग कॉलेज में, सभी लोग करते हैं, कोई सबके पास कुछ ना कुछ क्वालिटीज होती है. तो मेरे पास एक क्वालिटीज थी कि मैं डरता नहीं था किसी का. क्यों? क्योंकि मेरे पास पूरा का पूरा ज्ञान था दोस्तों, राइट, एकदम बिंदास रहने का. ओके, कॉलेज में एकदम जो करना है किसी को बोलना है कुछ बोल सकता था मैं कॉलेज में, और थोड़ा सा पॉलिटिशियन टच भी हो गया था बिकॉज मेरा फ्रेंड सर्कल बहुत ज़्यादा था. सो दिस वॉज द थिंग जिसने मेरे को अब लेके आया. तो होता क्या था, वेन एवर हमें जैसे क्वालिटीज में जब हमारे दोस्त लोग थे, किसी की इंग्लिश अच्छी थी, किसी के पास कॉन्फिडेंस था, तो वो लोग जब बोलते थे तो हम लोग पीछे रहना है, लेकिन अगर कुछ लड़ाई हो गया, कुछ हो गया, तो सबसे आगे जाना. ओके, दिस वन ऑफ थिंग्स. बट द थिंग इज दैट हाउ आई डेवलप माई सेल्फ, मेरे को मालूम पड़ा कि ये सब चीजें 3 साल तक ही हैं. आफ्टर 3 ईयर्स व्हेन आई एम गोइंग टू फेस द इंटरव्यूज एंड ऑल दीज थिंग्स, ये कुछ काम में नहीं आने वाला. क्या काम में आएगा? नागेश, राइट. आई एम गोइंग टू फेस द इंटरव्यू, नॉट द होल क्राउड. मैं खुद इंटरव्यू फेस करूंगा, मेरे दोस्तों इंटरव्यू फेस नहीं करेंगे, या जो मेरे कलीग्स थे कॉलेज में वो लोग इंटरव्यू फेस नहीं करेंगे. सो इट वॉज अ नागेश. सो द क्वेश्चन कम्स इन माई माइंड, नागेश वेयर डू यू स्टैंड व्हेन आई वॉज एट द एज ऑफ 20 to 21, 22. सो आई डिसाइडेड माई सेल्फ दैट आई हैव टू स्पीक इन इंग्लिश, वट एवर बी द थिंग. लोग हंसते हैं, हंसे नहीं, हंसते नहीं, हंसे. ओके, बट आई हैव टू स्पीक इन इंग्लिश. गर्ल्स इंप्रेस होती हैं या नहीं होती हैं, आई हैव टू स्पीक इन इंग्लिश, दैट्स ऑल. व्हाई? बिकॉज आफ्टर 3 ईयर्स आई टोल्ड यू, राइट, आई वांटेड टू जॉइन आर्मी एंड ऑफ डिफेंस, दैट वॉज माई ड्रीम.
तो अगर मेरे को इंटरव्यू में बैठना है तो मेरे को इंग्लिश आनी चाहिए। एंड व्हाई आई, मेरे को याद है जब मैं पहले स्टेज चढ़ता था तो माइक तो दूर की बात है, खड़ा भी नहीं हो पाता, हाथ में कांपते रह सकते, ट्वेल्थ तक रीडिंग भी नहीं कर पाऊंगा इंग्लिश की। क्लास में होता नहीं बच्चा, बस मैडम पूछती है सर कौन रीडिंग करना, हाँ हाँ तो मुर्गा, तो मुर्गा हाँ मुर्गा बेंच के नीचे, फिर बड़ी मुश्किल से आता था मैं, मैडम प्लीज मैम हाँ बस पूरा आइए इंग्लिश कब चुप बस। सो आई वॉज दैट काइंड ऑफ अ पर्सन यू नो, बट थिंग इज दैट आई डिसाइड टू माई सेल्फ दैट यस आई हैव टू स्पीक इन इंग्लिश। अभी भी मैं बहुत ग्रामेटिकल मिस्टेक करता हूँ, बहुत मतलब बहुत, मेरे को बोलते लोग यू नो योर ग्रामर इज दिस एंड दैट, फाइन इट्स ओके इट्स माइन नाउ, इफ यू आर कंफर्टेबल प्लीज गो एंड स्पीक ओवर, आर यू गेटिंग। अगर आपको अच्छी ग्रामर आती है तो प्लीज कम, बिकॉज दैट इज व्हाट आई एम सेइंग, मेरी इंग्लिश अच्छी इसलिए मैं यहाँ पर, आप में से सभी का कुछ ना कुछ अच्छा होगा, मे बी समवन इज अ गुड क्रिकेटर, मेरे को बॉल डालना भी आता, आप मेरी छह बॉल में छह सिक्स मारोगे, राइट, दैट इज व्हाट आई एम आई, बट यस ऑन द अदर हैंड फुटबॉल आई एम अ फुटबॉल प्लेयर, अगर आप फुटबॉल के राउंड में हो तो मैं अपनी स्किल दिखाऊंगा, आर यू गेटिंग। फॉर एग्जाम्पल मराठी, मराठी में कुछ गाने चल रहे हैं कुछ लोग से हमें चुपचाप, और आप हंसोगे, आपको समझ में आएगा, मेरे को समझ में नहीं आता। सो द थिंग इज दैट सम और द अदर स्किल्स ईच पर्सन हैव इन हिम और हर, दैट ऑलवेज रिमेंबर। सो ऐसा कोई नहीं है कि कोई कमी है कोई ज्यादा है, ऐसा हमें से कोई नहीं, सबके अंदर कुछ ना कुछ क्वालिटीज है, सम और द अदर क्वालिटीज भी आर, ओके फ्रेंड्स। द थिंग इज दैट अभी पिछले दिन आपको बताया मेरे को तो समझ नहीं आया इकोनॉमिक्स एंड ऑल, लेकिन बिकॉज मैं साइंस का स्टूडेंट हूँ मेरे को उतना पैसा भी नहीं है कि मैं यू नो शेयर मार्केट में लगा हुआ एंड ऑल, सो आई वाज लिसनिंग, थोड़ा सा बोर हुआ, चलो इस बोरियत को हटाने के लिए यू विल डू सम एक्सरसाइज, विल यू डू, अच्छा वन थिंग इज दैट फील फ्री विथ मी, ओके आई एम विथ यू, आई एम इन बिटवीन यू पीपल, राइट, ऐसा नहीं है बस वो गलती से मैं यहाँ पे आ गया, ठीक है ये समझ लो, क्योंकि मेरे को इंटरेक्शन करना, सो सर हैज गिवन मी अ चांस, इवन सर मैम दे हैव गिवन मी अ चांस कि यहाँ पे आ जा और मैं कुछ बोलने लग गया हूँ तो इसका मतलब ये नहीं मैं सर हो गया, ओके ऐसा कुछ नहीं है, आई एम अ नॉर्मल पर्सन अमंग्स यू, बट ये है कि मेरे को थोड़ी सी इंग्लिश ज़्यादा, दैट इज व्हाट आई सेड, क्योंकि मैंने अभी तक आपको सुना नहीं, ओके सॉरी टू फील दैट ऑल्सो, ओके फाइन। सो हम लोग क्या करते हैं, एक गेम खेलते हैं, आर यू रेडी, जिसको प्रॉब्लम है प्लीज बोल दो कि नहीं मेरे को नहीं खेलना, रेज योर हैंड, कौन कौन खेलेगा, प्लीज रेज योर हैंड, डोंट शाय, मैं नहीं जमा रहा, ओके 1 2 3 4 5 6 7 8 and 12 9 दैट्स ऑल 9 ओके फाइन 10 नाउ अ सिंपल क्वेश्चन मैंने आस्क यू पीपल कि गेम कौन कौन खेलेगा, 9 ही लोगों के हाथ खड़े, राइट, सो नाउ हियर द थॉट प्रोसेस वर्क्स, क्या आपको मालूम है मैं कौन सी गेम खिलाने वाला हूँ, वेरी वन दोस्त, हो सकता है गेम में ऐसा हो कि वो सबको एक चॉकलेट दो जिन्होंने हाथ खड़े गए, हमारा राइट, हु आर द लूजर्स जिन्होंने हाथ नहीं खड़े, दैट मीन्स अपॉर्चुनिटी, ग्रैब द अपॉर्चुनिटीज, आर यू गेटिंग, बट आई एम सेइंग ग्रैब द अपॉर्चुनिटीज, हाथ खड़े करो, दोनों हाथ खड़े करो, भाई भाई डरना किससे यार, आर यू गेटिंग, हु एम आई, मैं क्या करूंगा, खानी जाऊंगा आपको, राइट, ओके कौन कौन गेम बोलेगा, रेज योर हैंड, रेज योर हैंड, 1 2 3 4 5 6 7 8 still confused 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 ओके चलो गेम खेलते हैं, प्लीज स्टैंड अप, खड़े हो जाओ, फील फ्री, मैं आपको बाद में बताऊंगा ये मैंने क्यों कराया, ओके इट इज काइंड ऑफ वर्कशॉप दैट आई हैव टेकन ऑलरेडी, मेरे सीनियर से मिली है, मैं लेता रहता हूँ इसे, आई विल एक्सप्लेन इट लेटर ऑन, ठीक है, जिसको जैसा लगता है वो वैसे करेगा, ठीक है, अभी आप क्या करोगे, जैसे मैंने सर के हाथ पकड़े आपसे दोनों पेयर बना पड़े, गर्ल्स यू कैन मेक योर पेयर, मेक योर पेयर, मेक योर पेयर, ओके मेक योर पेयर, हैंड्स लाइक दिस, ओके